नमस्कार। कहानीमाला चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हिंदी की कालजयी रचना कामायनी का अंतिम भाग भाग 6 आज हम वाचन कर रहे हैं। सर्ग 12 निर्वेद। वह सारस्वत नगर पड़ा था शुद्ध मलिन कुछ मौन बना, जिसके ऊपर विगत कर्म का विष विषाद आवरण तना। उल्काधारी प्रहरी से ग्रह तारा नभ में टहल रहे, वसुधा पर यह होता क्या है, अणु अणु क्यों है मचल रहे। जीवन में जागरण सत्य है या सुषुप्ति की सीमा है, आती है रह रह पुकार सी यह भव रजनी भीमा है। निशिचारी भीषण विचार के पंख भर रहे सर्राटे, सरस्वती थी चली जा रही खींच रही थी सन्नाटे। अभी घायलों की सिसकी में जाग रही थी मर्म व्यथा, पुर लक्ष्मी खग रव के मिस कुछ कह उठती थी करुण कथा। कुछ प्रकाश धूमिल सा उसके दीपों से था निकल रहा, पवन चल रहा था रुक रुक कर खिन्न भरा अवसाद रहा। भय में मौन निरीक्षण सा था सजग सतत चुपचाप खड़ा, अंधकार का नील आवरण दृश्य जगत से रहा बड़ा। मंडप के सोपान पड़े थे सूने, कोई अन्य नहीं, स्वयं इड़ा उस पर बैठी थी अग्नि शिखा सी धधक रही। शून्य राज चिन्हों से मंदिर बस समाधि सा रहा खड़ा, क्योंकि वही घायल शरीर वह मनु का तो था रहा पड़ा। इड़ा गलानी से भरी हुई बस सोच रही बीती बातें, घृणा और ममता में ऐसी बीत चुकी कितनी रातें। नारी का वह हृदय हृदय में सुधा सिंधु लहरें लेता, वाडव ज्वलन उसी में जलकर कंचन साजल रंग देता। मधुपिंगल उस तरंग अग्नि में मधुपिंगल उस तरल अग्नि में शीतलता संस्कृति रचती, क्षमा और प्रतिशोध आहरे दोनों की माया नचती। उसने स्नेह किया था मुझसे, हाँ अन्य वह रहा नहीं, सहज लुब्ध थी वह अनन्यता पड़ी रह सके जहां कहीं। बाधाओं का अतिक्रमण कर जो अबाध हो दौड़ चले, वही स्नेह अपराध हो उठा जो सब सीमा तोड़ चले। हाँ अपराध, किंतु वह कितना एक अकेले भीम बना, जीवन के कोने से उठकर इतना आज असीम बना। और प्रचुर उपकार सभी वह से हृदयता की सब माया, शून्य शून्य था केवल उसमें खेल रही थी छल छाया। कितना दुखी एक परदेसी बन उस दिन जो आया था, जिसके नीचे धरा नहीं थी शून्य चतुर्दिक छाया था। वह शासन का सूत्रधार था, नियमन का आधार बना, अपने निर्मित नव विधान से स्वयं दंड साकार बना। सागर की लहरों से उठकर शैल श्रृंग पर सहज चढ़ा, अप्रतिहत गति संस्थानों से रहता था जो सदा बढ़ा। आज पड़ा है वह मुमूर्षु सा, वह अतीत सब सपना था, उसके ही सब हुए पराए सबका ही जो अपना था। किंतु वही मेरा अपराधी जिसका यह उपकारी था, प्रकट उसी से दोष हुआ है जो सबको सुख गुणकारी था। अरे सर्ग अंकुर के दोनों पल्लव हैं ये, भले बुरे एक दूसरे की सीमा है, क्यों न युगल को प्यार करें। अपना हो या औरों का सुख बढ़ा कि बस दुख बना वही, कौन बिंदु है रुक जाने का यह जैसे कुछ ज्ञात नहीं। प्राणी निज भविष्य चिंता में वर्तमान का सुख छोड़े, दौड़ चला है बिखराता सा अपने ही रथ में रोड़े। इसे दंड देने में बैठी या करती रखवाली में, यह कैसी है विकट पहेली कितनी उलझन वाली में। एक कल्पना है मीठी यह, इससे कुछ सुंदर होगा, हाँ की वास्तविकता से अच्छी सत्य इसी को कर देगा। चौंक उठी अपने विचार से कुछ दुरागत ध्वनि सुनती, इस निशब्द निशा में कोई चलती आ रही है कहती, अरे बता दो मुझे दया कर कहाँ प्रवासी है मेरा, उसी बावले से मिलने को डोल रही हूं मैं फेरा। रूठ गया था अपनेपन से अपना सकी न उसको मैं, वह तो मेरा अपना ही था भला मनाती किसको मैं। यही भूल अब सूल सुदृश हो साल रही उर्मे मेरे, कैसे पाऊंगी उसको मैं कोई आकर कह दे रे। इड़ा उठी
दिख पड़ा राजपथ धुंधली सी छाया चलती, वाणी में थी करुण वेदना वह पुकार जैसे जलती। स्थिर शरीर वसन विशृंखल कबरी अधिक अधीर खुली, छिन्न पत्र मकरंद लुटी सी जो मुरझाई हुई कली। नव कोमल अवलंब साथ में वह किशोर उंगली पकड़े, चला जा रहा मौन धैर्य सा अपनी माता को जकड़े। थके हुए थे दुखी बटोही वे दोनों ही माँ बेटे, खोज रहे थे भूले मन को जो घायल होकर लेटे। इड़ा आज कुछ दर्वित हो रही दुखियों को देखा उसने, पहुंची पास और फिर पूछा तुमको बिसराया किसने। इस रजनी में कहां भटकती जाओगी तुम बोलो तो, बैठो आज अधिक चंचल हूं व्यथा गांठ निज खोलो तो। जीवन की लंबी यात्रा में खोए भी हैं मिल जाते, जीवन है तो कभी मिलन है कट जाती दुख की रातें। श्रद्धा रुकी कुमार श्रांत था मिलता था विश्राम यहीं, चली इड़ा के साथ जहां पर वहीन शिखा प्रज्वलित रही। सहसा धधकी वेदी ज्वाला मंडप आलोकित करती, कामायनी देख पाई कुछ पहुंची उस तक डग भरती। और वही मनु घायल सचमुच तो क्या सच्चा स्वप्न रहा, आह प्राण प्रिय यह क्या तुम यो घुला हृदय बन नीर बहा। इड़ा चकित श्रद्धा आ बैठी वह थी मनु को सहलाती, अनुलेपन सा मधुर स्पर्श था व्यथा भला क्यों रह जाती। उस मूर्छित नीरवता में कुछ हल्के से स्पंदन आए, आंखें खुली चार कानों में चार बिंदु आकर छाए। उधर कुमार देखता ऊंचे मंदिर मंडप वेदी को, यह सब क्या है नया मनोहर कैसे ये लगते जी को। मां ने कहा अरे आ तू भी देख पिता हैं पड़े हुए। पिता आ गया लो यह कहते उसके रोए खड़े हुए। मां जल दे कुछ प्यासे होंगे क्या बैठी कर रही यहां, मुखर हो गया सूना मंडप यह सजीवता रही कहां। आत्मीयता घुली उस घर में छोटा सा परिवार बना, छाया एक मधुर स्वर उस पर श्रद्धा का संगीत बना। तुमुल कोलाहल कलह में मैं हृदय की बात रे मन, विकल होकर नित्य चंचल खोजती। जब नींद के पल चेतना थक सी रही तब मैं मलय की बात रे मन, चिर विषाद विलीन मन की इस व्यथा के तिमिर वन की। मैं उषा सी ज्योति रेखा कुसुम विकसित प्रात रे मन, जहां मरु ज्वाला धधकती चातकी कन को तरसती। उन्हीं जीवन घाटियों की मैं सरस बरसात रे मन, पवन की प्राचीर में रुक जला जीवन जी रहा झुक। इस झुलसते विश्व दिन की मैं कुसुम ऋतु रात रे मन, चिर निराशा निर्धर से प्रतिच्छायित अश्रु सर में मधुप मुखर मरंद मुकुलित मैं सजल जल जात रे मन। उस स्वर लहरी के अक्षर सब संजीवन रस बने खुले, अधर प्रभात हुआ प्राची में मनु के मुदित नयन खुले। श्रद्धा का अवलंब मिला फिर कृतज्ञता से हृदय भरे, मनु उठ बैठे गदगद होकर बोले कुछ अनुराग भरे। श्रद्धा तू आ गई भला तो, पर क्या मैं था यहीं पड़ा। वही भवन ये स्तंभ वेदिका बिखरी चारों ओर घृणा, आंख बंद कर लिया शोभ से दूर दूर ले चल मुझको। इस भयावने अंधकार में खो दूं कहीं न फिर तुमको, हाथ पकड़ ले चल सकता हूं हां कि यही अवलंब मिले। वह तू कौन परे हट श्रद्धे आ की हृदय का कुसुम खिले। श्रद्धा नीरव सिर सहलाती आंखों में विश्वास भरे, मानो कहती तुम मेरे हो अब क्यों कोई वृथा डरे। जल पीकर कुछ स्वस्थ हुए से लगे बहुत धीरे कहने, ले चल इस छाया के बाहर मुझको दे न यहां रहने। मुक्त नील नभ के नीचे या कहीं गुहा में रह लेंगे, अरे झेलता ही आया हूं जो आवेगा सह लेंगे। ठहरो कुछ तो बल आने दो लिवा चलूंगी तुरंत तुम्हें। इतने क्षण तक श्रद्धा बोली रहने देंगी क्या न हमें। दिन बीता रजनी भी आई, दिन बीता इड़ा संकुचित उधर खड़ी थी। यह अधिकार न छीन सकी
ईड़ा संकुचित उधर खड़ी थी, यह अधिकार न छीन सकी श्रद्धा अविचल। मनु अब बोले, उनकी वाणी नहीं रुकी। जब जीवन में साध भरी थी उच्छृंखलपन अनुरोध भरा, अभिलाषाएं भरी हृदय में अपनेपन का बोध भरा। मैं था सुंदर कुसुमों की वह सघन सुनहली छाया थी, मलिया नील की लहर उठ रही उल्लासों की माया थी। उषा अरुण प्याला भर लाती सुरभित छाया के नीचे, मेरा यौवन पीता सुख से अलसाई आंखें मीचे। ले मकरंद नया चू पड़ती शरत प्रात की सैफाली, बिखराती सुख ही संध्या की सुंदर अलकें घुंघराली। सहसा अंधकार की आंधी उठी क्षितिज से वेग भरी, हलचल से विशुद्ध विश्व थी उद्वेलित मानस लहरी। व्यथित हृदय उस नीले नभ में छाया पथ सा खुला तभी, उसी मंगल अपनी मंगलमयी मधुस्मृति कर दी तुमने देवी जभी। दिव्य तुम्हारी अमर अमिट छवि लगी खेलने, रंग रली नवल हेम लेखा सी मेरे हृदय निकस पर खिंची भली। अरुणाचल मन मंदिर की वह मुग्ध माधुरी नव प्रतिमा, लगी सिखाने स्नेहमयी सी सुंदरता की मृदु महिमा। उस दिन तो हम जान सके थे सुंदर किसको हैं कहते, तब पहचान सके किसके हित प्राणी यह दुख सुख सहते। जीवन कहता यौवन से कुछ देखा तूने मत वाले, यौवन कहता सांस लिए चल कुछ अपना संबल पाले। हृदय बन रहा था सी पीसा, तुम स्वाति की बूंद बनी, मानस छतदल झूम उठा जब तुम उसमें मकरंद बनी। तुमने इस सूखे पतझड़ में भर दी हरियाली कितनी, मैंने समझा मादकता है तृप्ति बन गई वह कितनी। विश्व की जिसमें दुख की आंधी पीड़ा की लहरी उठती, जिसमें जीवन मरण बना था बुध बुध की माया नचती, वही शांत उज्जवल मंगल सा दिखता था विश्वास भरा। वर्षा के कदम्ब कानन सा सृष्टि विभव को उठा हरा। भगवती वह पावन मधुधारा देख अमृत जी ललचाए, वही रम्य सौंदर्य शैल से जिसमें जीवन धुल जाए। संध्या अबले जाती मुझसे ताराओं की अखत कथा, नींद सहज ही ले जाती थी सारे श्रम की विकल व्यथा। सकल कुतूहल और कल्पना उन चरणों से उलझ पड़ी, कुसुम प्रसन्न हुए हंसते से जीवन की वह धन्य घड़ी। स्मृति मधुरा का थी श्वासों से पारिजात कानन खिलता, गति मरंद मंथर मलयजसी स्वर में वेणु कहाँ मिलता। श्वास पवन पर चढ़कर मेरे दूरागत वंशी रवसी, गूंज उठी तुम विश्व कुहर में दिव्य रागिनी अभिनवसी। जीवन जलनिधि के तल से जो मुक्त थे वे निकल पड़े, जग मंगल संगीत तुम्हारा गाते मेरे रोम खड़े। आशा की आलोक किरण से कुछ मानस से ले मेरे, लघु जलधर का सृजन हुआ था जिसको शशि लेखा घेरे। उस पर बिजली की माला सी झूम पड़ी तुम प्रभा भरी, और जलद वह रिमझिम बरसा मन वनस्थली हुई हरी। तुमने हंस हंस मुझे सिखाया विश्व खेल है खेल चलो, तुमने मिलकर मुझे बताया सबसे करते मेल चलो। यह भी अपनी बिजली कैसे विभ्रम से संकेत किया, अपना मन है जिसको चाहा तब इसको दे दान दिया। तुम अजस्र वर्षा सुहाग की और स्नेह की मधुरजनी, चिर अतृप्ति जीवन यदि था तो तुम उसमें संतोष बनी। कितना है उपकार तुम्हारा आश्रित मेरा प्रणय हुआ, कितना आभारी हूं इतना संवेदन में हृदय हुआ। किंतु अधम में समझ न पाया उस मंगल की माया को, और आज भी पकड़ रहा हूं हर्ष शोक की छाया को। मेरा सब कुछ क्रोध मोह के उपादान से गठित हुआ, ऐसा ही अनुभव होता है किरणों ने अब तक न छुआ। शापित सा मैं जीवन का यह लेकंकाल भटकता हूं, उसी खोखलेपन में जैसे कुछ खोजता अटकता हूं। अंध तमस है किंतु प्रकृति का आकर्षण है खींच रहा, सब पर हाँ अपने पर भी मैं झुंझलाता हूं खींच रहा। नहीं पा सका हूं मैं जैसे जो तुम देना चाह रही, क्षुद्र पात्र तुम उसमें कितनी मधुधारा हो ढाल रही।
सब बाहर होता जाता है स्वागत, उसे मैं कर न सका। बुद्धि तर्क के छिद्र हुए थे, हृदय हमारा भर न सका। यह कुमार मेरे जीवन का उच्च अंश, कल्याण कला। कितना बड़ा प्रलोभन मेरा, हृदय स्नेह बन रहा ढला। सुखी रहे सब सुखी रहें, बस छोड़ो मुझ अपराधी को। श्रद्धा देख रही चुप मनु के, भीतर उठती आंधी को। दिन बीता रजनी भी आई, तंद्रा निंद्रा संग लिए। इड़ा कुमार समीप पड़ी थी, मन की दबी उमंग लिए। श्रद्धा भी कुछ खिन्न थकी सी, हाथों को उपधान किए। पड़ी सोचती मन ही मन कुछ, मनु चुप सब अभिशाप पिए। सोच रहे थे जीवन सुख है, न यह विकट पहेली है। भाग अरे मनु इंद्र जाल से, कितनी व्यथा न झेली है। यह प्रभात को स्वर्ण किरण सी, झिलमिल चंचल सी छाया। श्रद्धा को दिखलाऊं कैसे, यह मुख या कुलसित काया। और शत्रु सब ये कृतघ्न, फिर इनका क्या विश्वास करूं। प्रतिहिंसा प्रतिशोध दबाकर, मन ही मन चुपचाप मरूं। श्रद्धा के रहते यह संभव नहीं कि कुछ कर पाऊंगा। तो फिर शांति मिलेगी मुझको, जहां खोजता जाऊंगा। जगे सभी जब नव प्रभात में देखे, तो मनु वहां नहीं। पिता कहाँ यह खोज रहा था, यह कुमार अब शांत नहीं। एड़ा आज अपने को सबसे अपराधी है समझ रही। कामायनी मौन बैठी सी, अपने में ही उलझ रही। कामायनी का सर्ग 13 दर्शन। वह चंद्रहीन थी एक रात, जिसमें सोया था स्वच्छ प्रात। उजले उजले तारक झलमल, प्रतिबिंबित सरिता वक्षस्थल। धारा बह जाती बिंब अटल, खुलता था धीरे पवन पटल। चुपचाप खड़ी थी वृक्ष पात, सुनती जैसे कुछ निजी बात। धूमिल छायाएं रही घूम, लहरी पैरों को रही चूम। माँ तू चल आई दूर इधर, संध्या कब की चल गई उधर। इस निर्जन में अब क्या सुंदर तू देख रही, हाँ बस चल घर। उसमें से उठता गंध धूम, श्रद्धा ने वह मुख लिया चूम। माँ क्यों तू है इतनी उदास, क्या मैं हूं तेरे नहीं पास। तू कई दिनों से यूं चुप रहे, क्या सोच रही है कुछ तो कहे। यह कैसा तेरा दुख दुस्सह, जो बाहर भीतर देता दह। लेती ढीली सी सांस, लेती ढीली सी भरी सांस, जैसे होती जाती हताश। वह बोली नील गगन अपार, जिसमें अवनत घन सजल भार। आते जाते सुख दुख दिशे, पल शिशु सा आता कर खेल अनिल। फिर झलमिल सुंदर तारक दल, नभ रजनी के जुगनू अविरल। यह विश्व अरे कितना उदार, मेरा गृह रे उन्मुक्त द्वार। यह लोचन गोचर सकल लोक, संस्कृति के कल्पित हर्ष शोक। भावोदधि से किरणों के नग, स्वाति कन से बन भरते जग। उत्थान पतन में सतत सजग, झरने झरते आलिंगित नभ। उलझन की मीठी रोक टोक, यह सब उसकी है नोक झोंक। जग जगता आंखें किए लाल, सोता ओढ़े तम नींद जाल। सुर धनु सा अपना रंग बदल, मृति संस्कृति नीत नति उन्नति में ढल। अपनी सुषमा में यह झलमल, इस पर खिलता झरता उद्गल। अवकाश सरोवर का मराल, कितना सुंदर कितना विशाल। इसके स्तर में मौन शांति, शीतल अगाध है ताप भ्रांति। परिवर्तनमय यह चिरमंगल, मुस्काते इसमें भव सकल। हंसता है इसमें कोलाहल, उल्लास भरा सा अंतस्थल। मेरा निवास अति मधुर कांति, यह एक नीड़ है सुखद शांति। अम्बे फिर क्यों इतना विराग, मुझ पर न हुई क्यों सानुराग। पीछे मुड़ श्रद्धा ने देखा, वह इड़ा मलिन छवि की रेखा। जो राहु ग्रस्त सी शशिलेखा, जिस पर विषाद की विषरेखा। कुछ ग्रह कर रहा दीन त्याग, सोया जिसका है भाग्य जाग। बोली तुमसे कैसी विरक्ति, तुम जीवन की अंधानुरक्ति। इस
मुझसे बिछड़े को अवलंबन देकर तुमने रखा जीवन। तुम आशामयी चिर आकर्षण, तुम मादकता की अवनत घन, मनु के मस्तक की चिर अतृप्ति, तुम उत्तेजित चंचला शक्ति। मैं क्या दे सकती तुम्हें मोल, यह हृदय अरे दो मधुर बोल। मैं हंसती हूँ रो लेती हूँ, मैं पाती हूँ खो देती हूँ, इससे ले उसको देती हूँ, मैं दुख को सुख कर लेती हूँ। अनुराग भरी हूँ मधुर घोल, चिर विस्मृति सी हूँ रही डोल। यह प्रभापूर्ण तम मुख निहार, मनु हत चेतन थे एक बार। नारी माया ममता का बल, वह शक्तिमयी छाया शीतल, फिर कौन क्षमा कर दे निश्चल, जिससे यह धन्य बने भूतल। तुम क्षमा करोगी यह विचार, मैं छोड़ूं कैसे साधिकार। अब मैं रह सकती नहीं मौन, अपराधी किंतु यहाँ न कौन। सुख दुख जीवन में सब सहते, पर केवल सुख अपना कहते। अधिकार न सीमा में रहते, पावस निर्झर से वे बहते। रोके फिर उनको भला कौन, सबको वे कहते शत्रु होने। अग्रसर हो रही यहाँ फूट, सीमाएं कृत्रिम रही टूट। श्रम भाग वर्ग बन गया जिन्हें, अपने बल का है गर्व उन्हें। नियमों की करनी सृष्टि जिन्हें, विप्लव की करनी वृष्टि उन्हें। सब पिए मत लालसा घूंट, मेरा साहस अब गया छूट। मैं जनपद कल्याणी प्रसिद्ध, अब अवनति कारण हूं निषिद्ध। मेरे सुविभाजन हुए विषम, टूटते नित्य बन रहे नियम। नाना केंद्रों में जलधर सम, घिर हट बरसे ये उपलोम। यह ज्वाला इतनी है समृद्ध, आहुति बस चाह रही समृद्ध। तो क्या मैं भ्रम में थी नितांत, संहार बध्य असहाय दांत। प्राणी विनाशमुख में अविरल, चुपचाप चले होकर निर्बल। संघर्ष कर्म का मिथ्या बल, ये शक्ति चिन्ह ये यज्ञ विफल। भय की उपासना प्रणति भ्रांत, अनुशासन की छाया अशांत। तो इस पर मैंने छीना सुहाग, हे देवी तुम्हारा दिव्य राग। मैं आज अकिंचन पाती हूँ, अपने को नहीं सुहाती हूँ। मैं जो कुछ भी स्वर गाती हूँ, वह स्वयं नहीं सुन पाती हूँ। दो क्षमा न दो अपना विराग, सोई चेतनता उठे जाग। है रुद्र रोष अब तक अशांत, श्रद्धा बोली बन विषम ध्वांत। सिर चढ़ी रही पायान हृदय, तू विकल कर रही अभिनय। अपनापन चेतन का सुख में, खो गया नहीं आलोक उदय। सब अपने पथ पर चले श्रांत, प्रत्येक विभाजन बना भ्रांत। जीवन धारा सुंदर प्रवाह, सतत प्रकाश सुखद अथाह। ओ तर्कमयी तू गिने लहर, प्रतिबिंबित तारा पकड़ ठहर। तू रुक रुक देखे आठ पहर, वह जड़ता की स्थिति भूल न कर। सुख दुख की मधुमय धूप छाह, तूने छोड़ी यह सरल राह। चेतनता का भौतिक विभाग, कर जग को बांट दिया विराग। चिति का स्वरूप यह नित्य जगत, वह रूप बदलता है शत शत। कण विरह मिलनमय नित्य व्रत, उल्लास पूर्ण आनंद सतत। तल्लीन पूर्ण है एक राग, झनकृत है केवल जाग जाग। मैं लोक अग्नि में तप नितांत, आहुति प्रसन्न देती प्रशांत। तू क्षमा न कर कुछ चाह रही, जलती छाती की दाह रही। तो ले ले जो निधि पास रही, मुझको बस अपनी राह रही। रह सौम्य यहीं हो सुखद प्रांत, विनिमय कर देकर कर्म कांत। तुम दोनों देखो राष्ट्रनीति, शासक बन फैलाओ न भीति। मैं अपने मन को खोज चली, सरिता मरु नग या कुंज गली। वह भोला इतना नहीं छली, मिल जाएगा हूँ प्रेम पली। तब देखूं कैसी चली रीत, मानव मेरी हो सुयस गीत। बालक बोला बालक ममता न तोड़, जननी मुझसे मुंह यूं न मोड़। तेरी आशा का कर पालन, तेरी आज्ञा का कर पालन। वह स्नेह सदा करता लालन।
मैं मरूं जीऊं पर छूटे न प्रण, वरदान बने मेरा जीवन। जो मुझको तू यूं चली छोड़, तो मुझे मिले फिर कहीं यही क्रोध। हे सौम्य इड़ा का सुचि दुलार, हर लेगा मेरा व्यथा भार। यह तर्कमयी तू श्रद्धा में, तू मननशील कर कर्म अभय। इसका तू सब संताप निचय, हर ले हो मानव भाग्य उदय। सबकी समरसता का प्रचार, मेरे सुत सुन माँ की पुकार। अति मधुर वचन विश्वास भूल, मुझको न कभी ये जाए भूल। है हे देवी तुम्हारा स्नेह प्रबल, बन दिव्य श्रेय उद्गम अविरल। आकर्षण घन सा वितरे जल, निर्वासित हों संताप सकल। कह इड़ा प्रणय ले चरण धूल, पकड़ा कुमार कर मृदुल फूल। वे तीनों ही क्षण एक मौन, विस्मृत से थे हम कहाँ कौन। विच्छेद बाह्य था आलिंगन, वह हृदय का अति मधुर मिलन। मिलते आहत होकर जलकण, लहरों का यह परिणत जीवन। दो लौट चले पुर और मौन, जब दूर हुए तब रहे दोनों। निस्तब्ध गगन था दिशा शांत, वह था असीम का चित्रकांत। कुछ शून्य बिंदु उर के ऊपर, व्यथिता रजनी के श्रम सीकर। झलके कब से पर पड़े नजर, गंभीर मलिन छाया भू पर। सरिता तट तरु का क्षितिज प्रांत, केवल बिखेरता दीन ध्वांत। शत शत तारा मंडित अनंत, कुसुमों का सतबक खिला वसंत। हंसता ऊपर का विश्व मधुर, हल्के प्रकाश से पूरित उर। बहती माया सरिता ऊपर, उठती किरणों की लोल लहर। निचले स्तर पर छाया दुरंत, आती चुपके जाती तुरंत। सरिता का वह एकांत कूल, था पवन हिंडोले रहा झूल। धीरे धीरे लहरों का दल, तट से टकरा होता ओझल। छप छप का होता शब्द विरल, थर थर कंप रहती दीप्ति तरल। संस्कृति अपने में रही भूल, वह गंध विधुर अमलान फूल। तब सरस्वती सा फेंक सांस, श्रद्धा ने देखा आस पास। थे चमक रहे दो खुले नयन, जो शिला लगन अनगढ़े रतन। वह क्या तम में करता सनसन, धारा का ही क्या यह निश्वन। ना गुहा लता व्रत एक पास, कोई जीवित ले रहा सांस। वह निर्जन तट था एक चित्र, कितना सुंदर कितना पवित्र। कुछ उन्नत थे वे शैल शिखर, फिर भी ऊंचा श्रद्धा का शिर। वह लोक अग्नि में तप गल कर, थी ढली स्वर्ण प्रतिमा बनकर। मनु ने देखा कितना विचित्र, वह मातृमूर्ति थी विश्वामित्र। बोले रमणी तुम नहीं आह, जिसके मन में हो भरी चाह। तुमने अपना सब कुछ खोकर, वंचिते जिसे पाया रोकर। मैं भगा प्राण जिनसे लेकर, उसको भी उन सबको देकर। निर्दय मन क्या न उठा कराह, अद्भुत है तब मन का प्रवाह। वे स्वापट से हिंसक अधीर, कोमल शावक वह बालवीर। सुनता था वह वाणी शीतल, कितना दुलार कितना निर्मल। कैसा कठोर है तब हतल, वह इड़ा कर गई फिर भी छल। तुम बनी रही हो अभी धीर, छूट गया हाथ से आह तीर। प्रिय अब तक हो इतने सशंक, देकर कुछ कोई नहीं रंक। यह विनिमय है या परिवर्तन, बन रहा तुम्हारा ऋण अब घन। अपराध तुम्हारा वह बंधन, लो बना मुक्ति अब छोड़ स्वजन। निर्वासित तुम क्यों लगे डंक, दो लो प्रसन्न यह स्पष्ट अंक। तुम देवी आह कितनी उदार, यह मातृमूर्ति है निर्विकार। हे सर्व मंगले तुम महती, सबका दुख अपने पर सहती। कल्याणमयी वाणी कहती, तुम क्षमा निलय में हो रहती। मैं भूला हूं तुमको निहार, नारी सा ही है वह लघु विचार। मैं इस निर्जन तट में अधीर, सह भूख व्यथा तीखा समीर।
हाँ, भावा चक्र में पिस पिस कर चलता ही आया हूं बढ़कर, इनके विकार सा ही बनकर मैं शून्य बना सत्ता खोकर। लघुता मत देखो वक्ष चीर, जिसमें अनुसय बन घुसा तीर। प्रियतम, यह नत निस्तब्ध रात, मैं स्मरण कराती विगत बात। वह प्रलय शांति वह कोलाहल, जब अर्पित कर जीवन संबल। मैं हुई तुम्हारी थी निश्चल, क्या भूलूं मैं इतनी दुर्बल। तब चलो जहां पर शांति प्राप्त, मैं नित्य तुम्हारी सत्य बात। इस देव द्वंद का वह प्रतीक, मानव कर ले सब भूल ठीक। यह विष जो फैला महाविषम, निज कर्मोन्नति से करते सम। सब मुक्त बने काटेंगे भ्रम, उनका रहस्य हो शुभ संयम। गिर जाएगा जो है अलीक, चलकर मिटती है पड़ी लीक। वह शून्य असत या अंधकार, अवकाश पटल का वार पार। बाहर भीतर उन्मुक्त सघन, था अचल महानीला अंजन। भूमिका बनी वह स्निग्ध मलिन, थे निर्निमेष मनु के लोचन। इतना अनंत था शून्य सार, दिखता न जिसके परे पार। सत्ता का स्पंदन चला डोल, आवरण पटल की ग्रंथि खोल। तुम जलनिधि का बन मधुमंथन, ज्योत्सना सरिता का आलिंगन। वह रत गौर, वह रजत गौर उज्ज्वल जीवन। आलोक पुरुष मंगल चेतन, केवल प्रकाश का था कलोल। मधु किरणों की थी लहर लोल, बन गया तमस था अलक जाल। सर्वांग ज्योति मय था विशाल, अंतर निनाद ध्वनि से पूरित। थी शून्य भेदनी सत्ताचित। नटराज स्वयं थे नृत्य निरत, था अंतरिक्ष प्रहस्ति मुखर। स्वर लय होकर दे रहे ताल, थे लुप्त हो रहे दिशा काल। लीला का स्पंदित आह्लाद, वह प्रभा पुंज चितिमय प्रसाद। आनंद पूर्ण तांडव सुंदर, झरते थे उज्ज्वल श्रम सीकर। बनते तारा हिमकर दिनकर, उड़ रहे धूलिकण से भूधर। संहार सृजन से युगल पाद, गतिशील अनाहत हुआ नाद। बिखरे असंख्य ब्रह्मांड गोल, युग त्याग ग्रहण कर रहे तोल। विद्युत कटाक्ष चल गया जिधर, कंपित संश्रुति बन रही उधर। चेतन परमाणु अनंत बिखर, बनते विलीन होते क्षण भर। यह विश्व झूलता महादोल, परिवर्तन का पट रहा खोल। उस शक्ति शरीरी का प्रकाश, सब शाप पाप का कर विनाश। नर्तन में निरत प्रकृति गल कर, उस कांति सिंधु में घुल मिल कर। अपना स्वरूप धरती सुंदर, कमनीय बना था भीषण तर। हीरक गिरि पर विद्युत विलास, उल्लसित महाहिम ध्वल हास। देखा मनु ने नर्तित नटेश, हत चेत पुकार उठे विशेष। क्या कहा यह क्या श्रद्धे, बस तू ले चल उन चरणों तक दे निज संबल। सब पाप पुण्य जिसमें जल जल, पावन बन जाते हैं निर्मल। मिटते असत्य से ज्ञान लैश, समरस अखंड आनंद वेश। कामायनी का यह 13वां सर्ग यहां समाप्त होता है। सर्ग 14 रहस्य। ऊर्ध्व देश उस नील तमस में स्तब्ध हो रह रही अचल हिमानी। पथ थक कर है लीन चतुर्दिख, देख रहा वह गिरि अभिमानी। दोनों पथिक चले हैं कब से ऊंचे ऊंचे चढ़ते चढ़ते। श्रद्धा आगे मनु पीछे थे, साहस उत्साही से बढ़ते। पवन वेग प्रतिकूल उधर था कहता, फिर जा अरे बटोही। किधर चला तू मुझे भेद कर, प्राणों के प्रति क्यों निर्मोही। छूने को अंबर मछली सी बढ़ी जा रही सतत ऊंचाई। विशत उसके अंग प्रकट थे भीषण खंड भयंकर खाई। रविकर हिमखंडों पर पड़कर हिमकर कितने नए बनाता। द्रुततर चक्कर काट पवन भी फिर से वहीं लौट कर जाता। नीचे जलधर दौड़ रहे थे सुंदर सुर धनुमाला पहने। कुंजर कलभ सदृश इठलाते चमकाते चपला के गहने।
प्रवहमान थे निम्न देश में शीतल सत सत निर्झर ऐसे, महाश्वेत गजराज गंड से बिखरी मधुधाराएं जैसे। हरियाली जिनकी उभरी वे सतत चित्रपटी से लगते, प्रतिकृतियों के बाह्य रेख से स्थिर नद जो प्रतिपल थे भरते। लघुतम वे सब जो वसुधा पर ऊपर मान महाशून्य का घेरा, ऊंचे चढ़ने की रजनी का यहाँ हुआ जा रहा सवेरा। कहाँ ले चली हो अब मुझको श्रद्धे, मैं थक चला अधिक हूं, साहस छूट गया है मेरा निसंबल भग्नांश पथिक हूं। लौट चलो इस वात चक्र से मैं दुर्बल अब लड़ न सकूंगा, श्वास रुद्ध करने वाले इस शीत पवन से अड़ न सकूंगा। मेरे हाँ वे सब मेरे थे जिनसे रूठ चला आया हूं, वे नीचे छूटे सुदूर पर भूल नहीं उनको पाया हूं। यह विश्वास भरी स्मृति निश्चल श्रद्धा मुख पर झलक उठी थी, सेवा कर पल्लव से उसके कुछ करने को ललक उठी थी। दे अवलंब विकल साथी को कामायनी मधुर स्वर बोली, हम बढ़ दूर निकल आए अब करने का अवसर न ठिठोली। दिशा विकंपित पल असीम है यह अनंत सा कुछ ऊपर है, अनुभव करते हो बोलो क्या पदतल में सचमुच भूधर है। निराधार है किंतु ठहरना हम दोनों को आज यही है, नियति खेल देखू न सुनो अब इसका अन्य उपाय नहीं है। झाई लगती जो यह मुझको ऊपर उठने को है कहती, इस प्रतिकूल पवन धदके को झोंक दूसरी ही आ सहती। श्रांत पक्ष कर नेत्र बंध बस विहग युगल से आज हम रहे, शून्य पवन बन पंख हमारे हमको दे आधार जम रहे। घबराओ मत यह समतल है देखो तो हम कहां आ गए, मनु ने देखा आंख खोलकर जहां कुछ कुछ ऋण पा गए प्राण पा गए। उषा का अभिनव अनुभव था, ग्रह तारा नक्षत्र अस्त थे, दिवा रात्रि के संधि काल में ये सब कोई नहीं व्यस्त थे। ऋतुओं के स्तर हुए तिरोहित भूमंडल रेखा विलीन सी, निराधार उस महादेश में उदित सचेतनता नवीन सी। त्रिदिक विश्व आलोक बिंदु भी तीन दिखाई पड़े अलग थे, त्रिभुवन के प्रतिनिधि थे मानो वे अनमिल थे किंतु सजग थे। मनु ने पूछा कौन नए ग्रह ये हैं श्रद्धे मुझे बताओ, मैं किस लोक बीच पहुंचा इस इंद्र जाल से मुझे बचाओ। इस त्रिकोण के मध्य बिंदु तुम शक्ति विपुल क्षमता वाले ये, एक एक को स्थिर हो देखो इच्छा ज्ञान क्रिया वाले ये। वह देखो रागारुण है जो उषा के कंदुक सा सुंदर, छाया में कमनीय कलेवर भाव भई प्रतिमा का मंदिर। शब्द स्पर्श रस रूप गंध की पारदर्शनी सुघड़ पुतलियां, चारों ओर नृत्य करती जो रूपवती रंगीन तितलियां। इस कुसुमाकर के कानन के अरुण प्राग पट छाया में, इठलाती सोती जगती ये अपनी भव भरी माया में। वह संगीतात्मक ध्वनि इनकी कोमल अंगड़ाई है लेती, मादकता की लहर उठाकर अपना अंबर तर कर देती। आलिंगन सी मधुर प्रेरणा छू लेती फिर सिहरन बनती, नव अलुंबुषा की व्रीड़ा सी खुल जाती है फिर जा मुदती। यह जीवन की मध्य भूमि है रसधारा सी सिंचित होती, मधुर लालसा की लहरों से यह प्रवाहिका स्पंदित होती। जिसके तट पर विद्युत कण से मनोहारिणी आकृति वाले, छाया में सुषमा में विहवल विचर रहे सुंदर मत वाले। सुमन संकुलित भूमि रंध्र से मधुर गंध उठती रस भीनी, वाष्प अदृश्य फुहारे इसमें छूट रहे रस बूंदे झीनी। घूम रही है यहाँ चतुर्दिक चलचित्रों सी संस्कृति छाया, जिस आलोक बिंदु को घेरे वह बैठी मुस्काती माया। भाव चक्र यह चला रही है इच्छा की रथ ना भी घूमती, नवरस भरी आराएं अविरल चक्रवाल को चकित चूमती। यहाँ मनो में विश्व कर रहा रागारुण चेतन उपासना, माया राज्य यही परिपाटी पास बिछाकर जीव फांसना। ये अशरीरी रूप सुमन से केवल वर्ण गंध में फूले, इन
अप्सरियों की तानों के मचल रहे हैं सुंदर झूले। भाव भूमिका इसी लोक की जननी है सब पुण्य पाप की। ढलते सब स्वभाव प्रतिकृति बन गल ज्वाला से मधुर ताप की। नियममयी उलझन लतिका का भाव विटपी से आकर मिलना। जीवन वन की बनी समस्या आशा नभ कुसुमों का खिलना। चिर बसंत का यह उद्गम है पतझर होता एक और है। अमृत हलाहल यहाँ मिले हैं सुख दुख बंधते एक डोर हैं। सुंदर यह तुमने दिखलाया किंतु कौन वह श्याम देश है। कामायनी बताओ उसमें क्या रहस्य रहता विशेष है। मनु यह श्यामल कर्म लोक है धुंधला कुछ कुछ अंधकार सा सघन हो रहा। अविज्ञात यह देश मलिन है धूमधार सा कर्म चक्र सा घूम रहा है। यह गोलक बन नियति प्रेरणा सबके पीछे लगी हुई है कोई व्याकुल नई ऐषणा। श्रम में कोलाहल पीड़न में विकल प्रवर्तन महायंत्र का क्षण भर भी विश्राम नहीं है प्राण दास है क्रिया तंत्र का। भाव राज्य के सकल मानसिक सुखियों दुख में बदल रहे हैं। हिंसा गर्वोन्नत हारों में ये अकड़े अणु टहल रहे हैं। ये भौतिक संदेह कुछ करके जीवित रहना यहाँ चाहते। भाव राष्ट्र के नियम यहाँ पर दंड बने हैं सब कराहते करते हैं संतोष नहीं है जैसे कशा घात प्रेरित से प्रतिक्षण करते ही जाते हैं भित्ति विवश ये सब कंपित से। नियति चलाती कर्म चक्र यह तृष्णा जनित ममत्व वासना। पाणी पाद में पंचभूत की यहाँ हो रही है उपासना। यहाँ सतत संघर्ष विफलता कोलाहल का यहाँ राज है। अंधकार में दौड़ लग रही मत वाला यह सब समाज है। स्थूल हो रहे रूप बनाकर कर्मों की भीषण परिणति है। आकांक्षा की तीव्र पिपासा ममता की यह निर्मम गति है। यहाँ सुशासना देश घोषणा विजयों की हुंकार सुनाती। यहाँ भूख से विकल दलित को पदतल में फिर गिरवाती। यहाँ लिए दायित्व कर्म का उन्नति करने के मत वाले जला जला कर फूट पड़ रहे ढुल कर बहने वाले छाले। यहाँ राशिकृत विपुल विभव सब मरीचिका से दिख पड़ रहे। भाग्यवान बन क्षणिक भोग के वे विलीन ये पुनः गढ़ रहे। बड़ी लालसा यहाँ सुयश की अपराधों की स्वीकृति बनती। अंध प्रेरणा से परिचालित कर्ता से करते निज गिनती। प्राण तत्व की सघन साधना जल हिम उपल यहाँ है बनता। प्यासे घायल हो जल जाते मर मर कर जीते ही बनता। यहाँ नील लोहित ज्वाला कुछ जला गला कर नित्य ढालती। चोट सहन कर सकने वाली धातु ने जिसको मृत्यु सलालती। वर्षा के घन नाद कर रहे तटकूलों को सहज गिराती। प्लावित करती वन कुंजों को साक्ष प्राप्ति सरिता बह जाती। बस अब और न इसे दिखा तू यह अति भीषण क्रम जगत है। श्रद्धे वह उज्जवल कैसा है जैसे पूंजीभूत रजत है। प्रियतम यह तो ज्ञान क्षेत्र है सुख दुख है। सुख दुख से है उदासीनता। यहाँ न्याय निर्मम चलता है बुद्धि चक्र जिसमें न दीनता। अस्ति नास्ति का भेद निरंकुश करते ये अनुतर्क युक्ति से। ये निसंग किंतु कर लेते कुछ संबंध विधान मुक्ति से। यहाँ प्राप्य मिलता है केवल तृप्ति नहीं कर भेद बांटती। बुद्धि विभूति सकल से सक्तासी प्यास लगी है ओस चाटती। न्याय तपस ऐश्वर्य में पगे ये प्राणी चमकी ले लगते। इस निदाघ मरु में सूखे से स्रोतों के तट जैसे जगते। मनोभाव से कार्य कर्म के समतोलन में दत्तचित से ये निष्प्रह न्यायासन वाले चूक न सकते तनिक वित्त से। अपना परिमित पात्र लिए ये बूंद बूंद वाले निर्झर से। मांग रहे हैं जीवन का रस बैठ यहाँ पर अजर अमर से। यहाँ विभाजन धर्म तुला का अधिकारों की व्याख्या करता। यह निरीह पर कुछ पाकर भी अपनी ढीली सांसें भरता। उत्तमता इनका निजस्व है अंबुज वाले सरसा देखो। जीवन मधु एकत्र कर रही उन मकाखियां सा बस लेखो।
उन मक्खियों सा बस लेखो। यहाँ शरद की ध्वल ज्योत्सना अंधकार को भेदन करती, यह अनवस्था युगल मिले से विकल व्यवस्था सदा बिखरती। देखो वे सब सौम्य बने हैं किंतु सशंकित हैं दोषों से, वे संकेत दंभ के चलते भ्रूचालन मिस परितोषों से। यहां अछूत रहा जीवन रस, छुओ मत संचित होने दो, बस इतना ही भाग तुम्हारा तृष्णा मृष्णा वंचित होने दो। सामंजस्य चले करने ये किंतु विषमता फैलाते हैं, मूल स्वत्व कुछ और बताते इच्छाओं को झुटलाते हैं। स्वयं व्यस्त पर शांत बने से शास्त्र शस्त्र रक्षा में पलते, ये विज्ञान भरे अनुशासन क्षण क्षण परिवर्तन में ढलते। यही त्रिपुर है देखा तुमने, तीन बिंदु ज्योतिर्मय इतने, अपने केंद्र बने दुख सुख में भिन्न हुए हैं ये सब कितने। ज्ञान दूर कुछ क्रिया भिन्न है, इच्छा क्यों पूरी हो मन की, एक दूसरे से न मिल सके यही विडंबना है जीवन की। महाज्योति रेखा सी बनकर श्रद्धा की स्मृति दौड़ी उनमें, वे संबद्ध हुए फिर सहसा जाग उठी थी ज्वाला जिनमें। नीचे ऊपर लचकी ली वह विषम वायु में धधक रही सी, महाशून्य में ज्वाल सुनहली सबको कहती नहीं नहीं सी। शक्ति तरंग प्रलय पावक का उस त्रिकोण में निखर उठा सा, श्रृंग और डमरू निनाद बस सकल विश्व में बिखर उठा सा। चिति में चिता धधकती अविरल, महाकाल का विषम नर्तन था, विश्व रंध्र ज्वाला से भरकर करता अपना विषम कृत्य था। स्वप्न स्वाप जागरण भस्म हो, इच्छा क्रिया ज्ञान मिल ले थे, दिव्य अनाहत पर निनाद में श्रद्धा युत मनु बस तन में थे। कामायनी का सर्ग 14 यहाँ समाप्त होता है। सर्ग 15 आनंद, यह कामायनी का अंतिम सर्ग है। आइए इसका वाचन करते हैं। चलता था धीरे धीरे वह एक यात्रियों का दल, सरिता के रम्य पुलिन में गिरिपथ से ले निज संबल, था लोम लता से आवृत वृष ध्वल धर्म का प्रतिनिधि, घंटा बजता तालों में उसकी थी मंथर गतिविधि। वृष रज्जु वाम कर में था दक्षिण त्रिशूल से शोभित, मानव था साथ उसी के मुख पर था तेज अपरिमित। कहरी किशोर से अभिनव अवयव प्रस्फुटित हुए थे, यौवन गंभीर हुआ था जिसमें कुछ भाव नए थे। चल रही इड़ा भी वृक्ष के दूसरे पाशरों में नीरव, गैरिक वसना संध्या सी जिसके चुप थे सब कलरव। उल्लास रहा युवकों का शिशुगण का था मृदु कलकल, महिला मंगल गानों से मुखरित था वह यात्री दल। चमरों पर बोझ लदे थे वे चलते थे मिल अविरल, कुछ शिशु भी बैठ उन्हीं पर अपने ही बने कुतूहल। माताएं पकड़े उनको बातें थी करती जाती, हम कहाँ चल रहे यह सब उनको विधिवत समझाती। कर रहा एक था तू तो कब से ही सुना रही है, अब आ पहुंची लो देखो आगे वह भूमि यही है। पर बढ़ती ही चलती है रुकने का नाम नहीं है, वह तीर्थ कहाँ है कह तो जिसके हित दौड़ रही है। वह अगला समतल जिस पर है देवदारू का कानन, घन अपनी प्याली भरते ले जिसके दल से हिमकन। हाँ इसी ढलावे को जब सब सहज उतर जावे हम, फिर सम्मुख तीर्थ मिलेगा वह अति उज्ज्वल पावनतम। वह इड़ा समीप पहुंचकर बोला, उसको रुकने को बालक था, मचल गया था कुछ और कथा सुनने को। वह अपलक लोचन अपने पादाग्रह विलोकन करती, पथ प्रदर्शिका सी चलती धीरे धीरे डग भरती। बोली, हम जहां चले हैं वह है जगती का पावन, साधना प्रदेश किसी का शीतल अति शांत तपोवन। कैसा क्यों शांत तपोवन, विस्तृत क्यों नहीं बताती। बालक ने कहा इड़ा से, वह बोली कुछ सकुचाती। सुनती हूं एक मनस्वी था वहां एक दिन आया, वह जगती सी ज्वाला से अति विकल रहा झुलसाया। उसकी वह जलन भयानक फैली गिरि अंचल में, फिर
दावाग्नि प्रखर लपटों में कर दिया सघन वन अस्थिर। थी अर्धांगिनी उसी की जो उसे खोजती आई, यह दशा देख करुणा की वर्षा द्रग में भर आई। वरदान बने फिर उसके आंसू करते जगमंगल, सब ताप शांत होकर बन हो गया हरित सुख शीतल। गिरि निर्झर चले उछलते छाई फिर से हरियाली, सूखे तरु कुछ मुरझाए फूटी पल्लव में लाली। वे युगल यहीं अब बैठे संस्कृति की सेवा करते, संतोष और सुख देकर सबकी दुख ज्वाला हरते। है वहां महाहृद निर्मल जो मन की प्यास बुझाता, मानस उसको कहते हैं सुख पाता जो है जाता। तो यह वृक्ष क्यों तुम यूं ही वैसे ही चला रही है, क्यों बैठ न जाती इस पर अपने को थका रही है। सारस्वत नगर निवासी हम आए यात्रा करने, यह व्यर्थ रिक्त जीवन घट पीयूष सलिल से भरने। इस वृषभ धर्म प्रतिनिधि को उत्सर्ग करेंगे जाकर, चिर मुक्त ये रहे यह निर्भय स्वच्छंद सदा सुख पाकर। सब संभल गए थे आगे थी कुछ नीची उतराई, जिस समतल घाटी में वह थी हरियाली से छाई। श्रम ताप और पथ पीड़ा क्षण भर में थे अंतरहित, सामने विराट ध्वलनग अपनी महिमा से विलसित। उसकी तलहटी मनोहर श्यामल तृण विरुद्ध वाली, नव कुंज गुहाग्रह सुंदर हद से भर रही निराली। वह मंजरियों का कानन कुछ अरुण पीत हरियाली, प्रति पर्व सुमन संकुल थे छिप जाती उन्हीं में डाली। यात्री दल ने रुख देखा मानस का दृश्य निराला, खग मृग को अति सुखदायक छोटा सा जगत उजाला। मरकत की वेदी पर जो रखा हीरे का पानी, छोटा सा मुकुट प्रकृति का ये सोई है राका रानी। दिनकर गिरी के पीछे अब हिमकर था चढ़ा गगन में, कैलाश प्रदोष प्रभा में स्थिर बैठा किसी लगन में। संध्या समीप आई थी उस सर केवल कल वसना, तारों से अलग गुथी थी पहने कदम्ब की रसना। खगकुल किलकार रहे थे कल हंस कर रहे कलरव, किन्नरियां बनी प्रतिध्वनि लेती थी ताने अभिनव। मनु बैठे ध्यान निरत थे उस निर्मल मानस तट में, सुमनों की अंजलि भरकर श्रद्धा थी खड़ी निकट में। श्रद्धा ने सुमन बिखेरा शत शत मधुपों का गुंजन, भर उठा मनोहर नभ में मनु तन में बैठे उन्मन। पहचान लिया था सबने फिर कैसे अब वे रुकते, वह देव द्वंद धुतिमय था फिर क्यों न प्रणति में झुकते। तब वृषभ सोमवाही भी अपनी घंटा ध्वनि करता, बढ़ चला इड़ा के पीछे मानव भी था डग भरता। हाँ इड़ा आज भूली थी पर क्षमा ने चाह रही थी, वह दृश्य देखने को निज द्रग युगल सराह रही थी। चिर मिलित प्रकृति से पुलकित वह चेतन पुरुष पुरातन, निज शक्ति तरंगायित था आनंद अंबु निधि शोभन। भर रहा अंक श्रद्धा का मानव उसको अपना कर, था इड़ा शीस चरणों पर वह पुलक भरी गदगद स्वर। बोली मैं धन्य हुई हूं जो यहां भूल कर आई, हे देवी तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई। भगवती समझी मैं सचमुच कुछ भी न समझती मुझको, सबको ही भुला रही थी अभ्यास यही था मुझको। हम एक कुटुंब बनाकर यात्रा करने हैं आए, सुनकर यह दिव्य तपोवन जिसमें सब अग छूट जाएं। मनु ने कुछ मुस्का कर को लाश और दिखलाया, बोले देखो कि यहाँ पर कोई भी नहीं पराया। हम अन्य न और कुटुंबी हम केवल एक हम ही हैं, तुम सब मेरे अवयव हो जिसमें कुछ नहीं कमी है। शापित न यहाँ है कोई तापित पापी न यहाँ है, जीवन वसुधा समतल है समरस है जो कि जहाँ है। चेतन समुद्र में जीवन लहरों सा बिखर पड़ा है, कुछ छाप व्यक्तिगत अपना निर्मित आकार खड़ा है। इस ज्योत्सना के जल निधि में बुद्ध सा रूप बनाए,
नक्षत्र दिखाई देते अपनी आभा चमकाए। जैसे अभेद सागर में प्राणों का सृष्टि कर्म है, सब में घुल मिलकर रस में रहता यह भाव चरम है। अपने दुख सुख से पुलकित यह मूर्त विश्व सचराचर, चितिका विराट वपु मंगल व यह सत्य सतत चिर सुंदर। सबकी सेवा न पराई वह अपनी ही सुख संसृति, अपना ही अणु अणु कण कण द्वैता की हो विस्मृति। मैं की मेरी चेतनता सबको ही स्पर्श किए सी, सब भिन्न परिस्थितियों की है मादक घूट पिए सी। जगले उषा के द्रग में सोले निशि की पलकों में, हाँ स्वप्न देख ले सुंदर उलझन वाली अलकों में। चेतन का साक्षी मानव हो निर्विकार हंसता सा, मानस के मधुर मिलन में गहरे गहरे धसता सा। सब भेद भाव भुलवाकर दुख सुख को दृश्य बनाता, मानव कह रे यह मैं हूं यह विश्व नीड़ बन जाता। श्रद्धा के मधु अधरों की छोटी छोटी रेखाएं, रागारुण किरण कला से विकसी बन स्मिति लेखाएं। वह कामायनी जगत की मंगल कामना अकेली, थी ज्योतिषमती प्रफुल्लित मानव तट की बन बेली। वह विश्व चेतना पुलकित थी पूर्ण काम की प्रतिमा, जैसे गंभीर महाहृद हो भरा विमल जल महिमा। जिस मुरली के निश्वन से यह शून्य राग में होता, वह कामायनी विहंसती अगजग था मुखरित होता। क्षण भर में सब परिवर्तित अणु अणु थे विश्व कमल के, पिंगल पराग से मचले आनंद सुधा रस छलके। अति मधुर गंध बहता परिमल बूंदों से सिंचित, सुख स्पर्श कमल के सर का कर आया रज से रंजित। जैसे असंख्य मुकुलों का मादन विकास कर आया, उनके अछूत अधरों का कितना चुंबन भर आया। रुक रुक कर कुछ इठलाता जैसे कुछ हो वह भूला, नव कनक कुसुम रज धूसर मकरंद जलद सा फूला। जैसे वन लक्ष्मी ने ही बिखराया हो केसर रज, या हेमकूट हिम जल में झलकाता पर छाई निज। संस्कृति के मधुर मिलन के उच्छ्वास बनकर निज दल, चल पड़े गगन आंगन में कुछ गाते अभिनव मंगल। वल्लरियां नृत्य निरत थी बिखरी सुगंध की लहरें, फिर वेणु रद्र से उठकर मूर्छना कहां अब ठहरे। गूंजते मधुर नुपुर से मदमाते होकर मधुकर, वाणी की वीणा ध्वनि से भर उठी शून्य में मिलकर। उन्मद माधव मल्यानिल दौड़े सब गिरते पड़ते, परिमल से चली नहा कर काकली सुमन थे झरते। सिकुड़न कौशेय वसन की थी विश्व सुंदरी तन पर, या मादन मृदुतम कंपन छाई संपूर्ण सृजन पर। सुख सहचर दुख विदूषक परिहास पूर्ण कर अभिनय, सबकी विस्मृति के पट में छिप बैठा था अब निर्भय। थे डाल डाल पर मधु में मृदु मुकुल बने झालर से, रस भार प्रफुल्ल सुमन सब धीरे धीरे से बरसे। हेमखंड रश्मि मंडित हो मणिदीप प्रकाश दिखाता, जिनसे समीर टकराकर अति मधुर मृदंग बजाता। संगीत मनोहर उठता मुरली बजती जीवन की, संकेत कामना बनकर बतलाती दिशा मिलन की। रश्मियां बनी अप्सरियां अंतरिक्ष में नचती थी, परिमल का कनकन लेकर निज रंग मंच रचती थी। मानसल सी आज हुई थी हिमवती प्रकृति पाषाणी, उस लाश राश में विहल थी हंसती सी कल्याणी। वह चंद्र किरीट रजत नग स्पंदित सा पुरुष पुरातन, देखता मानसी गोरी लहरों का कोमल नृत्यन। प्रतिफलित हुई सब आंखें उस प्रेम ज्योति विमलता से, सब पहचाने से लगते अपनी ही एक कला से। समरस थे जड़ या चेतन, सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था। समरस थे जड़ या चेतन, चेतन
सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती, आनंद अखंड घना था। कामायनी का यह अंतिम सर्ग यहाँ समाप्त होता है। कहानीमाला के साथ जुड़े रहिए। पूरी कामायनी कहानीमाला पर उपलब्ध है। नमस्कार।